हेलो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं ये मोमो के लिए मसाला बनाकर रखा हुआ था। देखिए पत्ता गोभी, न्यूट्री ये देखते हैं। अब इसमें हम ये प्याज भी काट कर रखा है और धनिया, इसको मिक्स करेंगे। मोमो का मसाला बनाया हुआ था ये। अब इसको स्टफिंग करेंगे हम। देख सकते हैं कैसा लग रहा है। कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक, शेयर और वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। ये देख सकते हैं मोमो का मसाला।